टू बैक टू अनदर गाइज। आज हम लोग खेलने वाले कार क्रश गेम गाइज। आप इसको मेगा रैम को पार करना है गाइज। आप देख सकते हैं गाइज, अगर आप कार को ज़्यादा डैमेज पड़ी आपकी कार ब्लास्ट भी हो सकती है गाइज। ओ भाई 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 गाइज, उस वीडियो में देख लिए थे आप गाइज, मेरी गाड़ी आपकी चली गई थी उड़ के गाइज। आपकी अगर पार कर दी तो आपको लाइक एंड सब्सक्राइब करना पड़ेगा गाइज। गाइज देख रहे हैं, अगर गाइज आपको इस गेम को ज़्यादा अगर कार डैमेज पड़ी तो आपकी कार ब्लास्ट हो सकती है गाइज। चलिए इस गेम को पार कर रहे गाइज। अगर अब जी पार हो गई तो गाइज कंप्लीट हो गई तो आपको लाइक एंड सब्सक्राइब करना होगा गाइज। फाइनली हम लोग जीत चुके हैं इस गेम को।